लास्ट तक वीडियो देखना, मजा आएगा। आपको ऐसे किसने बांधा है? अरे ननद जी, आपको अच्छा, भैया बांध ने के बांधा रखा है। अरे ये भैया पागल हो गया है क्या? ऐसे कौन बांधता है? बांध के रखा है भाभी को इसके। अरे बाप अरे रे। छोटी, ये क्या कर दिया तूने? इसकी रस्सी क्यों खोल दी? अब तेरी भाभी को पकड़ना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो जाएगा। ओ अच्छा, इसीलिए बांध के छोटी, रखा इसको था। पकड़ने तो ये फिर से क्रिश की तरह उड़ जाएगी। अरे छोटी, खांसी है कि जादू? क्यों खोली तूने? अरे भैया बाप रे, टेंशन मत लो। अभी पकड़ती हूँ भाभी ये को। तो गड़बड़ कर दी रे बाबा। पोते उड़ गई उधर। लो, कहाँ गई भैया ये हो भाभी? क्या रहा? खांसी है कि जादू हो रहा है? देख छोटी, चुपके से जाके तेरी भाभी के पैर पकड़ लेगी। कुछ भी हो जाए देखते पैर मत पकड़ छोड़ना। पाते हैं कि ठीक है नहीं। भैया। वो तो फिर खांसी निकल गई। अरे बाप रे। अरे देख लिया छोटी, रस्सी खोलने का नतीजा। हाँ भैया मुझसे गलती हो गई, भाभी को तो गलती हो गई, बहुत बड़ी गलती हो गई। अब मत बांधना, अब नहीं खासूंगी। क्यों? खांसी ऐसी बोल लो। गलती हो गई। अब आप ही लोग कमेंट करके बताओ, मैं अब कुछ अपनी नहीं हो खांसी रोकने के सकता। लिए क्या करूं?